Hello, good morning students. Today we will discuss our new chapter, that is chapter 7 in NCERT book, Cube and Cube Roots. This chapter is similar to our earlier chapter which we have discussed, that is square and square root. There is only one basic difference between these two chapters. Suppose if we have to find the square of any number, so what we do, we put the power of 2 on the number. हम क्या करा करते थे, हम उस number के ऊपर power लगा दिया करते थे 2. जैसे मेरे को suppose 3 का square निकालना होता था, तो मैंने क्या सिखाया था आपको, we have put the power of 2 on 3. इसको हम क्या कहते थे, square कहते थे, square of 3, मतलब 3 का square. वो आता क्या था, 3 into 3, that is 9. इस तरीके से find out करा करते थे, अगर square निकालना होता था. Now the difference between a square and the cube is that we have to put a power of 3 on the number. Cube mein hume kya karna hota hai? Cube mein hum power kaun kya lagate hain? 3 lagate hain. Means if we have to find the cube of number, that is cube of 4. So we have to put the power of 3 on 4. Okay. And this can be written as 4 into 4 into 4. That is 64. So, ये basic difference होता है cube में और square में. अगर किसी भी number का मेरे को square find out करना है, तो मेरे को उसकी power 2 करनी होती है, और अगर किसी भी number का मेरे को cube find out करना होता है, तो उसकी power 3 करनी होती है. For example, we have to find the cube of a number 5. So, 5 cube is equals to 5 into 5 into 5, that is 125. If we have to find the cube of 6, so 6 cube is equals to 6 into 6 into 6, that is 216. Okay, तो इस तरीके से मैं cube निकालता हूँ किसी भी number के. ठीक है, बहुत easy है. सिर्फ आपको क्या करना है, उस number को number multiply by itself 3 times. Okay, अगर मेरे को cube की definition बतानी है, तो cube of any number is number multiply by itself 3 times. Same number को 3 times हमें multiply करना होता है, तो वो बन करके आता है हमारा cube of a given number. Okay, now come to our next topic which is important. We have to find the cube root of any number. Cube root of any number. First of all, symbol of cube root. What is the symbol of cube root? The symbol of cube root is similar to that of the symbol of square root. It is similar to square root. Square root is tarike se hota tha, but the bit difference is that ke hume yahan par 3 lagana hota hai. Okay, ye number hume define karta hai ke ye cube root hai. So if we have to find the cube root of 216, let's suppose we take an example, find the cube root of 216. First of all, main aapko ye batana chahta hu ki cube root निकालने का सिर्फ एक ही मेथड होता है, दैट इज बाय प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड. जैसे अर्लियर हमने डिस्कस किया था, स्क्वायर रूट निकालने के लिए वी हैव टू मेथड्स. वन इज बाय प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड एंड द अदर इज बाय लॉन्ग डिवीजन मेथड. बट यहां पर हमारे पास क्यूब रूट निकालने के लिए सिर्फ एक ही मेथड होता है, बाय प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड. देयर इज नो अदर मेथड ऑफ फाइंडिंग द क्यूब रूट. एक मेथड जो हमें यूज करना होता है, दैट इज प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड. तो प्राइम फैक्टराइजेशन में हमें क्या करना होता है, सबसे पहले उसी पहले की तरह हमने प्राइम फैक्टर करने हैं. वन, देखो वन टू से डिवाइड नहीं हो सकता, तो मेरे को यहां जीरो लगाना पड़ेगा, नेक्स्ट नंबर कैरी आउट करना पड़ेगा. तो 108 बन गया ये, 5 4 2 7 3 9. सो द फैक्टर्स ऑफ 216 इज 2 into 2 into 2 into 3 into 3 into 3. Now in square and square root chapters we have to make a pair of 2 2 numbers, but in the cube root chapter we have to make a pair of 3 3 numbers. Okay, the only difference is we have to make a pair of 3 3 numbers. So if we make a pair of 3 numbers here, first pair is this and the second pair is this. Okay, 3 3 numbers ka pair banana hai. So cube root of 216, cube root of 216 is, one number is obtained from first pair, that is 2, and the second number is obtained from second pair, that is 3. So 3 into 2 is 6. So 6 is the cube root of 216. 216 ka
जो क्यूब रूट आएगा वो क्या आएगा, 6. लेट्स टेक अनदर एग्जांपल. इफ वी टेक 128, नेक्स्ट इज 128. सो 128 फैक्टराइजेशन करेंगे इसका, 6 4 3 2 1 6 8 4. ओके, 128 कैन बी रिटन एज 2 into 2 into 2 into 2 into 3 3 6. टू सिक्स फोर टू थ्री टू वन सिक्स एट फोर टू वन. ओके, सो 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7. सो now if we have to find the cube root of 128, we have to make a pair of three numbers, first pair, second pair, but the number 2 is left. Now here we see that number 2 is left, it means it is not a perfect cube. So iska matlab ye number kya hai, perfect cube nahi hai. So we can say that 128 is not a perfect cube. Okay, 128 perfect cube nahi hai और इसका हम क्यूब रूट फाइंड आउट नहीं कर सकते. ओके, तो इस तरीके से हमें ये क्वेश्चंस करने होते हैं और इस तरीके से हम क्यूब रूट फाइंड आउट कर सकते हैं किसी भी नंबर का. नाउ लेट्स वी टेक अनदर क्वेश्चन. नाउ नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन इज फाइंड द स्मॉलेस्ट नंबर बाय विच ईच नंबर बाय विच अ गिवन नंबर इज मल्टीप्लाइड सो दैट इट बिकम्स अ परफेक्ट क्यूब. ऐसा कम छोटे से छोटा नंबर बताना है जिससे हम एक गिवन नंबर को मल्टीप्लाई करें सो दैट इट बिकम्स अ परफेक्ट क्यूब. लेट्स टेक वी टेक लेट्स एग्जांपल बी, फर्स्ट पार्ट इज 243, क्वेश्चन नंबर 2. इफ वी टेक ए क्वेश्चन 243, सो प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 243 इज 3, 81, 3, 2, 7, 3, 9, 3. 3 3 1. ओके, सो द प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 243 इज 3 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 3. नाउ वी हैव टू मेक अ पेयर ऑफ थ्री थ्री नंबर्स, फर्स्ट पेयर इज दिस एंड सेकंड पेयर इज लेस, अब नंबर 3 इज लेस. इट मींस इफ वी वांट टू मेक अ पेयर ऑफ नेक्स्ट अदर 3, if we want to make a pair of other number, other 3, we have to multiply this number by 3. So 243 must be multiplied by 3 so as to make it perfect cube. Okay, so 243 multiply 3, now it becomes 3 into 3 9 3 4 12 729, and 729, cube root of 729 is 3 from here and 3 from next pair, which will make after multiplying it by 3. So 3 into 3 9. Okay, if we take another example, second example, number is 256. 256, prime factorization of 256 are 2 1 2 8 64 32 16 8 4 2 1. This is the prime factorization of 256. Okay, now 256 can be written as 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Now we have to make a pair of three numbers, first pair, second pair, third pair is incomplete, we have to multiply this number by 2 to make it perfect. So 256 must be multiplied by 2 so as to make it perfect cube. So 256 multiplied by 2 comes out to be
512, and the cube root of 512 is, देखो यहां से 2 आ गया, इस पेयर से 2 आ गया, और जब हमने इसको नेक्स्ट 2 से मल्टीप्लाई कर दिया तो इस पेयर से 2 आ गया, तो 2 2 जा 4 2 जा 8, 8 512 इज द परफेक्ट क्यूब ऑफ 8. ओके, तो इस तरीके से हमें ये करना है क्वेश्चन. नाउ कम टू द थर्ड क्वेश्चन. थर्ड क्वेश्चन इज फाइंड द स्मॉलेस्ट नंबर बाय व्हिच द गिवन नंबर मस्ट बी डिवाइडेड. नाउ वी हैव टू डिवाइड द नंबर. ओके, लेट्स टेक एग्जांपल 128. अभी हमने इसका प्राइम फैक्टराइजेशन किया था, हमें पता था ये एक परफेक्ट क्यूब नहीं था, अभी हमने थोड़ी देर पहले ही किया था इसको. तो 128 264 32 16 8 4 2 1. So 128 can be written as 2 multiply 2 multiply 2 multiply 2 2 2 and 2. ओके, ये भी मेक अ पेयर ऑफ 3 नंबर्स. सो यहां पर मैं क्या देख रहा हूं, 2 बच जाता है. अब मेरे को यहां पर मल्टीप्लाई नहीं करना, अगर मेरे को यहां पर मल्टीप्लाई करना होता तो मैं किससे मल्टीप्लाई करता, एक और 2 से और एक और 2 से, बट यहां पर तो 2 एक्स्ट्रा है और मेरे को क्वेश्चन ने कहा है कि डिवाइड करना है. सो इट मींस 128 मस्ट बी डिवाइडेड बाय 2 सो दैट it becomes perfect cube. So 128 divided by 2 is equals to 64, and the cube root of 64 is 2 multiply 2 4. Okay, तो इस तरीके से ये क्वेश्चन है. एक example और ले लेते हैं हम इसके लिए. एक example करके हम थोड़ा इसको परफेक्ट कर लेते हैं कि हमें आ जाना चाहिए अच्छे से. लेट्स टेक अनदर एग्जांपल, थर्ड पार्ट. क्वेश्चन इज 135. नाउ वी हैव टू मेक अ प्राइम फैक्टराइजेशन 135. 5 प्लस 3 8, 8 प्लस 1 9. It is divisible by 3. 3, 4, 5. 3, 1, 5. 3, 5, 5, 1. Okay. The prime factorization of 135 is 3 into 3 into 3 into 5. Now, make a pair of 3 numbers. This is a pair of first 3 numbers. And 5 is left. So, it means 135 must be divided by 5. Okay, 135 divided by 5 is equals to, and the cube root of 27 is 3. Okay, तो इस तरीके से हमें ये questions करने हैं. Now come to the last question of exercise 7.1, question number 4. This question is somehow different from all the questions. The question is, Parikshit makes a cuboid of plasticine of side 5 cm, 2 cm and 5 cm. Means Parikshit है कोई बच्चा, उसने cuboidal box बनाया है जिसकी साइज, जिसकी मतलब आपको sides given है 5 cm length. Length is 5 cm. Breadth is 2 cm and the height is, our height is 5 cm. Okay, the question says how many such cuboids will be needed to form a cube. Question कह रहा है कि ऐसे कितने cuboid चाहिए आपको ताकि एक cube बन जाए. Okay, so बेटा इस question में हम क्या use करेंगे, हम use करेंगे कि volume of the figure remains same. Means अगर मैंने मान लिया, let n numbers of cuboid be required. n numbers of cuboid required हैं उस बच्चे को. So, जो cube बनेगा, volume of cube
जो क्यूब बन करके आएगा, वॉल्यूम ऑफ क्यूब किसके इक्वल होगा, एन मल्टीप्लाई वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड के इक्वल होगा. ओके, एंड वी नो दैट वॉल्यूम ऑफ क्यूब इज साइड क्यूब इज इक्वल टू एन मल्टीप्लाई वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड, क्यूबॉइड इज एल इन टू बी इन टू एच. साइड क्यूब इज इक्वल टू एन मल्टीप्लाई फाइव मल्टीप्लाई टू मल्टीप्लाई फाइव. ओके, यहां तक तो कोई दिक्कत ही नहीं है, यहां तक तो समझ आएगी. अब क्वेश्चन में यहां हमें समझने की चीज है थोड़ा सा, हमें क्या देखना है कि हमें एन को अपनी तरफ से कोई भी नंबर सेलेक्ट करना है. ओके, हमें एन को अपनी तरफ से कोई भी नंबर सेलेक्ट करना है. अब सेलेक्ट किस बेस पे करेंगे, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं फाइव इंटू फाइव इंटू टू. अब देखो इस क्वेश्चन में लेफ्ट हैंड साइड पर एक ऐसा नंबर है जो परफेक्ट क्यूब होगा, क्योंकि यहां पर तो होल क्यूब है. इट मींस इधर की साइड एक ऐसा नंबर होगा जो परफेक्ट क्यूब होगा, और परफेक्ट क्यूब है और इधर की साइड भी, इसका मतलब क्या होना चाहिए, एक परफेक्ट क्यूब होना चाहिए. इधर की साइड भी हमारे पास क्या होना चाहिए, परफेक्ट क्यूब होना चाहिए. और ये परफेक्ट क्यूब कब बन सकता है, देखो यहां पर फाइव के दो नंबर्स हैं, हमें क्यूब बनाने के लिए थ्री पेयर्स चाहिए होते हैं. तो इट मींस, और यहां पर टू अकेला है, तो मतलब मेरे को ये नंबर चाहिए और एक फाइव चाहिए मेरे को. तो इसका मतलब एन क्या होगा, एन मस्ट बी, एन क्या होना चाहिए, फाइव मल्टीप्लाई टू मल्टीप्लाई टू. और ये हमारे पास ऐसे एज इट इज है. तो अब अगर मैं इसका पेयर बनाता हूं, तो ये पेयर और ये पेयर, इट मींस ये साइड क्यूब, तो यहां भी क्यूब है और यहां भी क्यूब है, इट मींस ये सेटिस्फाई करेगा कंडीशन को. ओके ना, इट मींस ये क्या करेगा, कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा. तो इसका मतलब इट मींस दैट एन इज इक्वल टू फाइव इंटू टू इंटू टू, दैट इज फाइव टू जै टेन टू जै ट्वेंटी. तो इसका मतलब n क्या होगा, हमारे पास 20 होगा, n मस्ट बी 20. तो वैल्यू ऑफ n इज 20. ओके, आई थिंक ऑल ऑफ यू इज अंडरस्टैंड दीज प्रॉब्लम्स एंड द मेथड हाउ टू फाइंड द क्यूब रूट ऑफ एनी नंबर बाय दिस मेथड. ओके, नेक्स्ट एक्सरसाइज 7.2 एक्सरसाइज इज सिमिलर है, जो मेथड मैंने आपको सिखाया है बिल्कुल सेम उसी मेथड से आपको प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से क्यूब रूट फाइंड आउट करने हैं इन द एक्सरसाइज 7.2 क्वेश्चन नंबर 1. सो आई होप ऑल ऑफ यू ट्राई दीज क्वेश्चन ऑल्सो. देर आर टोटल 10 पार्ट्स इन एक्सरसाइज 7.2 क्वेश्चन नंबर 1. सो आप इनको भी ट्राई करेंगे. और इसका जो क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, क्वेश्चन नंबर सेकंड फिल इन द ब्लैंक्स हैं, वो भी आप ट्राई कर सकते हैं. क्वेश्चन नंबर थर्ड थोड़ा सा डिफरेंट मेथड है, सो वी विल डिस्कस दैट मेथड इन आवर नेक्स्ट क्लास. ओके स्टूडेंट्स, ऑल ऑफ यू ट्राई दीज क्वेश्चंस परफेक्टली. ओके, थैंक यू.